वीडियो बाद में, असली मजा तो कमेंट्स में है। अगर मैं बता दूं मेरे दिल में क्या है, तो मुझसे निगाहें चुरा तो न लोगे। अगर बढ़ गई है बेताबियां कहीं मुझसे। आज मेरे 349 का रिचार्ज सफल हुआ। Oh my God! कल से पेपर वाला ही बनना पड़ेगा। जहर कहाँ है जल्दी बता।